मसलिया स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही की वजह से एक 60 वर्षीय महिला ने सैनिटाइजर पीकर हालत गंभीर कर ली। मामला मसलिया थाना अंतर्गत कुंजबोना पंचायत के कटहरा गांव का है, जहां कोरोना पॉजिटिव महिला ने जानकारी के अभाव में सैनिटाइजर को पी लिया। जानकारी के अनुसार महिला को स्वास्थ्य विभाग से कोविड किट दिया गया था, जिस किट में दवाई के अलावा सैनिटाइजर भी था। गांव के सहिया से पूछने के बाद महिला ने सैनिटाइजर को सिर्फ समझकर 4 दिनों तक सेवन करती रही। जब महिला की तबीयत बिगड़ी तब परिजनों को पता चला कि महिला दवाई समझ सैनिटाइजर को 4 दिनों तक पी रही थी। आनंद फानन में महिला को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मसलिया में भर्ती करवाया गया, जहां महिला का इलाज चल रहा है। पीड़ित महिला ने बताया कि 22 जनवरी को दुमका गई थी। वापस लौटने के दरमियान निश्चितपुर में कोविड जांच के दौरान जांच में पॉजिटिव पाई गई थी, जहां सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मसलिया में कोविड किट दिया गया था। महिला ने दवाई के डोज के बारे में सहिया से पूछा था, जहां सहिया ने सैनिटाइजर पीने को कहा था। हालांकि जो भी हो, स्वास्थ्य विभाग अगर सहिया को प्रशिक्षण दिया होता तो शायद ये नौबत नहीं होती। मसलिया से ज्योतिर्मय दास की रिपोर्ट। हम सरदार रानी ने बोला सैया हमरा कुछ बना पंचायत का बोला सैनिटाइजर खाने बोला है, सैनिटाइजर नहीं जान के बोले सिर्फ है खाओ, इसीलिए हमारा माँ को भी लिखा पढ़ा नहीं है, मूर्ख आदमी है और अभी पेट उठ जलन कर रहा है पूरा। और सैया बोला हम खाने के लिए नहीं बोला है, सरदार रानी ने बोला है। नहीं कोरोना पॉजिटिव निकला था, वो कोरोना होने के बाद दवाई वाई दिया तो हाँ 22 तारीख को निकला था कोरोना पॉजिटिव निश्चितपुर में। इसके बाद डॉक्टर हॉस्पिटल में लाया, डॉक्टर ने यहाँ बोला कि अपने ऐसे बात से आया तो दवाई दिया तो सैया का बोला कि देखा खाओ। सैया ने बोला हम कुछ बना से देखा के आए। इसके बाद सैया ने बोल दिया जो हाँ ये खाने का है तो खा लिया 4 रोज। 4 रोज बाद पेट जलन कर रहा है 3 तारीख से। हॉस्पिटल से ওষুধ নিয়ে গেল, ওষুধ দেওয়া প্যাক করা ছিল তো সেইয়াকে আমি দেখাইলাম যে কাকি আমার দুয়ারে সেইয়া যে কাকি আমাকে ওষুধগুলো বদলাই তো আমি খাবো, আমি তো পড়ানো চালু হয় নিয়ে পরে বসে ওই সেইটা বোতল বলাটা দেখান না স্যানিটাইজার হ্যাঁ তো এটা একটা না করে খাও। আমি একটা না করে খেয়েছি, আমার ট্যাবলেটও তুলাইছে, ওষুধও তুলাইছে, মনে ব্যথা হয়েছে শরীরটাতে আর 4 दिन থেকে। और ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया गया पेशेंट का और कंडीशन अभी बेहतर है। शाम तक हम देखते हैं जैसा होगा और पेशेंट ठीक रहेगा तो ठीक है, फिर उसके बाद से जैसा होगा उसको अगर इम्प्रूवमेंट रहेगा तो यहाँ पर एडमिट करके इलाज किया जाएगा या तो फिर रेफर किया जाएगा। जानकारी तो दिया गया है पेशेंट को, सही पेशेंट को जानकारी दिया जाता है। अब इसमें है कुछ पेशेंट नहीं समझ पाते हैं लैंग्वेज का प्रॉब्लम के चलते। दमदार निर्माण का भरोसा लाल स्टील टीएमटी बार्स, हर निर्माण के लिए उपयोग लाल स्टील टीएमटी बार्स, रिश्ता मजबूती का।